जय राम सांग मैंने केमती अच्छा आशा करते भल थे। चलता स्टार्ट करवा आज वीडियो। आज बनी चिकेन चाउमिन आउ क्या क्या चिकेन चाउमिन एमती भल लगे ना भेज चाउमिन भल लगे ना कमेंट रे कहे। स्वामी को डिमांड रे आज बनी चिकेन चाउमिन। तो फास्ट चाउमिन को फास्ट गरम पानी देदेली बॉयल होगापाई। एपटे बंधाकोबी गाजर बीन्स कैप्सिकम अल्प नहीं भल की भाजीदेली अल्प टे तेल देकी। एपटे मो चाउमिन भी नहीं सीझी आसलानी ताको बारके देवा। एपटे देवा चिकेन को मु चिकेन तो एमती ही करथली नॉर्मल लुण हल्दी भाजिकी। आप मैंने यदि केबे बने चिकेन चाउमिन निहाती कमेंट कहे केमती बनाती कि बनई। तो एपटे चिकेन भाजी हो गला। अंडा भी मुझे भाजीदेली। अंडा एमती चिकेन चाउमिन अनुसार मुझे अंडा आप हिसाब नहीं पारे। आजिकल तो समस्ते सबकि जानती किसी कह क्या पड़ोनी। तथापि मुझे कली आप प्रोसेस देखी दूसरी। रसुण अदा कंचा लंका पियाज एपटे चॉप करदेली भाजीदेली। चाउमिन भी मोर बॉइल चाउमिन देदेली। जी भेजिटेबल एग आउ चिकेन सब भाजता पकईदेली। तापर सोया सॉस आटा चिली सॉस टमाटो सॉस आमर ग्रीन चिली सॉस सब सॉस पकईदे एमती भल के ये करदे भाजीदेली। तापर लुण स्वाद अनुसार धनिया पत्र आ मैगी मसला ब्लैक पेपर सब पकईकी आराम से बढ़िया बढ़िया के फ्राए करते लगे। फ्राए टे आराम से है सब करदे। देखो इच्छा थी स्वामी खाइबार चाउमिन किंतु फास्ट मुझे टेस्ट करी कौन है कौन ना। तो एमती थी आज वीडियो। जदि आपको निहाती भल लगी तो निहाती कमेंट करके जी। रही बाय बाय।